जय हिंद दोस्तों। आज जो है हमारे पास एक म्यूजिक प्लेयर आया हुआ है रिपेयर के लिए, और इसमें जो है अगला कहना है जो आवाज़ नहीं आ रहा था, है ना, आवाज़ जो है नहीं आ रहा था, पर अभी हम देखें तो ऑन भी नहीं है। तो दोस्तों हम देखेंगे क्या क्या प्रॉब्लम है। एक तो ऑन भी नहीं ले रहा है, दूसरा क्या है आवाज़ भी नहीं आ रहा है ना। मेन पहले जो है ऑन ले रहा था, अगला कहना है कि पहले ऑन ले रहा था पर आवाज़ नहीं आ रहा था, पर अब जो है अब ऑन भी नहीं ले रहा है। तो इसको ओपन करते हैं और तभी पता चलेगा कि एग्जैक्ट क्या प्रॉब्लम है कि नहीं। तो यहाँ से जो है इसे हम ओपन करते हैं फटाफट। देखिए ये जो है ओपन हो गया है। और यहाँ से जो है देखो इसका आईसी जो है यहाँ पे नट कसा हुआ आईसी का, है ना। तो यहाँ से हम खोल देते हैं ताकि इसका जो है ऑडियो बोर्ड जो है बाहर आ जाए, है ना। तो देखिए इसका जो है ऑडियो बोर्ड भी बाहर आ गया है। अब देखते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। दोस्तों इसका टीना को जो है हम यहाँ से निकाल देते हैं ताकि जो है आराम से काम कर पाएँ। अब देखो इसका प्लस माइनस में जो है हम तार जोड़ते हैं, है ना। तो चलिए मेरे पास जो है ये हो गया प्लस, ये बैटरी का जो है प्लस माइनस है, एडेप्टर से बनाया है। देखिए ये प्लस माइनस मैंने जोड़ दिया है और इस पर जो है कुछ, चलिए प्लस माइनस दे दिए हैं। अब इसमें लाइन देते हैं। देखिए लाइन दे दिए हैं और ये जो है ऑन नहीं ले रहा है, तो कहीं स्विच वगैरह तो नहीं ख़राब है ना। चलिए हम मल्टीमीटर से चेक करते हैं कि एग्जैक्ट प्रॉब्लम क्या है। दोस्तों तो मल्टीमीटर को जो है 20 वोल्ट के रेंज में जो है हम सेट कर लेते हैं। और यहाँ जो है प्लस और माइनस, देखिए ये जो है माइनस है, बैटरी का जो तार है ये माइनस है, ठीक है। और ये क्या है प्लस है। तो वोल्ट आ रहा है 19 वोल्ट, और यहाँ जो है यहाँ नहीं आ रहा है। तो हम यहाँ से यहाँ आ गया, ठीक है, यहाँ आ गया। पैनल में भी लाइन नहीं आ रहा है, तो पैनल में हम चेक कर लेते हैं। देखिए अभी लाइन आ गया, अभी जो है लाइन आ गया। ये देखिए, अरे लाइन कट गया, देखिए लाइन आ गया, है ना। देखिए लाइन तो आ गया। अब ये देखना है कि आवाज़ क्यों नहीं आ रहा है। तो आवाज़ के लिए जो है मेरे पास स्पीकर है। देखिए हम जो है स्पीकर है मेरे पास, और इसमें जो है हम तार जोड़ देते हैं। देखिए एक तार टूट गया है, ये जो है एंटीना का तार है रेडियल का, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसमें जो है हम जोड़ देते हैं। देखिए अभी जो लाइन भी कट गया फिर से। एग्जैक्ट क्या प्रॉब्लम है तो ये देखना पड़ेगा। तो दोस्तों ये देखिए आवाज़ जो है हल्का फुल्का आ रहा है, इसमें आ रहा है। चलिए ये बात कभी कभी ऑफ भी क्यों हो जाता है। देखिए अभी जो है ऑफ हो गया था। देखिए ऑफ हो गया है ना। तो हम ये चेक करते हैं एग्जैक्ट प्रॉब्लम क्या है और ऑफ क्यों हो रहा है। देखिए वोल्ट नहीं आ रहा है, वोल्ट जो नहीं आ रहा है। चलिए हम यहाँ पे चेक करते हैं यहाँ वोल्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखिए यहाँ वोल्ट आ रहा है पर यहाँ पे नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है ना। देखिए इसका जो है कहीं ना कहीं कनेक्टर में प्रॉब्लम है ना। देखिए है ना। तो इसको जो है हम, देखिए अभी आ गया, देखिए फिर से लाइन आ गया। देखिए अभी लाइन कट गया, है ना। देखिए फिर, चलिए जो भी हो दोस्तों, तो इसका जो है कनेक्टर का प्रॉब्लम है। तो इसको जो है अभी हम खोल के देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो इसका लाइन को कट कर दिए और यहाँ से इसको हम पहले ओपन करते हैं। और देखो इसका प्लस माइनस कौन है देख लेते हैं। ये हो गया, यहाँ से एक लगा, ये 5 वोल्ट है, ये वाला 5 वोल्ट है। तो इसको जो हम कट कर देते हैं और डायरेक्ट जोड़ देंगे, ठीक है। तो दोस्तों इसका जो है कनेक्शन मैंने कर दिया है ना। और अब जो है अब हम देखते हैं कि लाइन देख के क्या होता है।
तो अब देखते हैं। तो दोस्तों देखिए ये जो है ठीक हो गया है ना। अब देखिए ऑफ हो रहा नहीं हो रहा ना। तो दोस्तों इसमें जो है आवाज़ भी आ रहा है। चलिए मोड चेंज करके देखते हैं। दोस्तों कॉपीराइट का प्रॉब्लम आ सकता है, इसलिए ब्लूटूथ कनेक्ट करके आपको हम नहीं दिखा सकते हैं। तो दोस्तों ये जो है साउंड कहीं ना कहीं बिल्कुल ठीक हो चुका है। और इसका जो मेन प्रॉब्लम था ब्लूटूथ पैनल का। ये जो पैनल का था यही प्रॉब्लम था दोस्तों, है ना। तो आई होप कुछ जो भी था आपको हम दिखा दिए सामने लाइव। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद।